तो जैसा कि हम पिछली वीडियो के अंदर बात कर चुके हैं कि कैसे सौंफ जो है एज अ गैलेक्टोगेगिस काम करती है, किस तरह ये प्रोलैक्टिन के लेवल को और इसके ड्यूरेशन को बढ़ाकर दूध बढ़ाने में मदद करती है, किस तरह ये हमारे पास जो एंटी बैक्टीरियल एंटी इन्फेक्शन काम करती है कि हमने उसमें एक्सपेरिमेंटल स्टडी देखी थी जिसमें इसका जो सौंफ का पाउडर एक्सट्रैक्ट को यूज़ करते हुए उन्होंने मुख्तलिफ बैक्टीरिया को जो है उनके ग्रोथ करवाई, लेकिन उनकी ग्रोथ जो है एक ख़ास लेवल पे आके रुक जाती थी, जिसका मतलब है कि ये उसको इन्फेक्शन एजेंट्स को रेजिस्ट कर रहा था, बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोक रहा था। और इसके अलावा हमने देखा था कि किस तरह ये एंटी डायरियल काम करती है और मुख्तलिफ़ तरह की जो इंटेस्टाइन के अंदर जो है कंट्रोल करते हुए मोशन को कंट्रोल करती है, एज अ लेग्जेटिव कैसे काम करती है। और साथ में हमने 20 बकरियों का जो एक्सपेरिमेंट किया था कि 10 को हमने इसका पाउडर खिलाया था, 10 को नहीं खिलाया था। इसी तरह दूध बढ़ाने के एक्सपेरिमेंट और साथ में खांसी वाला जो 10 जो है बंदों को हमने सौंफ का जो है कहवा पिलाया और 10 को नहीं पिलाया। तो ये सारी चीज़ें हम ऑलरेडी एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे सौंफ के फ़ायदे पिछली वीडियो में डिस्कस कर चुके हैं। इस वीडियो के अंदर हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं कि इसको यूज़ कैसे किया जा सकता है, किस किस चीज़ के साथ इस्तेमाल किया जा सकता है और किस किस पर्पस के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, इसकी मिकदार क्या होगी। तो ये आज सारी चीज़ें इसको बनाने का तरीका क्या है, ये सारी चीज़ें इस वीडियो में हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो पहला फार्मूला ये कि जो बकरियों के बच्चे होते हैं या फिर हमारे पास बछड़े होते हैं छोटे, उनको अक्सर मोशन लगे रहते हैं, तो उनके मोशन कब्ज़ मट्टी खा लेते हैं, दूध ज़्यादा पी लेते हैं या फिर कोई भी इन्फेक्शन हो जाता है इंटेस्टाइन का, मैदे का, तो उसमें कैसे ये काम करेगी। आपने जो बकरियों के बच्चों के लिए ख़ास तौर पे 5 चम्मच सौंफ के 1-2 लीटर पानी लेके इनको उबाल लेना है, अच्छी तरह उसको ठंडा कर लेना है और बच्चों को पिलाना है। पहले भी पिला सकते हैं, मोशन लगने पे भी पिला सकते हैं। इससे ये इम्यूनिटी बूस्ट करता है, उसके इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन को रोकता है। यही चीज़ सेम आप छोटे बछड़ों के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। अगर कब्ज़ वगैरह है उसको ये खोलेगा और मोशन वगैरह को रोकेगा, एज अ लग्जेटिव, एज अ एंटी डायरियल और एज अ कार्बोनेटिव ये काम करती है। और अगर किसी में अफारा है या हवा हो गई है तो जब ये देते हैं तो इससे एसोफेगियल स्फिंक्टर ओपन हो जाते हैं, जिसकी वजह से हवा का इखराज होता है और उसको पेट के जो अफारे से रिलीफ मिलता है। उसमें भी आप सौंफ को इसी तरीके से कहवा बना के इस्तेमाल करवा सकते हैं या फिर पाउडर की फॉर्म में भी इस्तेमाल करवा सकते हैं। इसके अलावा खांसी के लिए मुर्गियों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है, इसी तरह बकरियों के बच्चों में, बकरियों में या बड़े जानवरों में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। अगर आपने बकरियों वगैरह में इस्तेमाल करवाना है तो 100 ग्राम आप सौंफ ले लें 50 ग्राम लट्ठी के साथ और 30 ग्राम ठीकरी निशादर, इनको कूट कर ग्राइंड करके इनका पाउडर बना लें और फिर इसको वनडे के अंदर इस्तेमाल करवाएं आप तकरीबन 2 चम्मच डेली एक बकरी के लिए, और इसी तरह 4 चम्मच डेली एक बड़े जानवर में इस्तेमाल करवा सकते हैं वनडे वगैरह के अंदर मिक्स करके। और इसके अलावा मुर्गियों के अंदर अगर खांसी हो गई है, कुराइज़ा हो गया, मुंह से पानी टपक रहा है, तो उसमें आप क्या करेंगे, 1 चम्मच जो है सौंफ का और 1 चम्मच अजवाइन का, दोनों को अच्छी तरह पानी के अंदर 1 लीटर के अंदर उबाल लेंगे और उस पानी में से आपने क्या करना है, जो है 100 सीसी एक वो पानी निकाल के उसको जो सादा पानी है 1 लीटर उसके अंदर डाल देना है ताकि वो पिएँ और उससे एनिमल्स को खांसी वगैरह, नज़ला वगैरह ठीक हो जाता है। आजकल सर्दियों का मौसम है तो इसमें अच्छा काम करेगा। इसके बाद बात करें, जानवर बोलते नहीं हैं तो इसमें भी सौंफ एज अ जो ईस्ट्रस साइकिल होती है उसको सही करने में मदद देती है। तो अगर एनिमल प्रॉपर हीट पे नहीं आ रहा या फिर वो कंसीव नहीं कर रहा तो आप इसमें ये सौंफ तकरीबन 1 पाव, इसमें 1 पाव मेथरे और 1 किलो गुड़, इनको हल्का पाउडर बना के इनको कूट कर अच्छा सा और इसमें हल्का सा पानी डाल के इनको पिनिया बना के आप जो जानवर है उसमें आप 2 से 3 दिन इस एक खुराक को इस्तेमाल करें, फिर 2 दिन 3 दिन छोड़ के फिर एक खुराक को इस्तेमाल करें। इससे उम्मीद है कि एनिमल जो है वो हीट में भी
भी आ जाएंगे। इसके बाद बात करें दूध बढ़ाने के लिए, तो दूध बढ़ाने का इसमें यह है कि आप सौंफ लें आधा किलो, मेथरे लें आधा किलो, अलसी लें 1 पाव और 1 किलो गुड़ ले लें। इन चारों चीज़ों को अच्छी तरह ग्राइंड करके कूट के मिक्स कर लें और वनडे के अंदर इसको भी इस्तेमाल करें। आप तकरीबन रोज़ाना आधा पाव वनडे के अंदर मिक्स करके इसको इस्तेमाल करवाएँ 15 से 20 दिन। इससे जानवर जो है उसमें दूध बढ़ेगा। दूध बढ़ाने का मेकानिज़म भी हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया है कि कैसे ये प्रोलैक्टिन जो एक हार्मोन है जो कि दूध पैदा करने और हैवानी की बढ़ोतरी में मदद करता है, उसको ये जो है उसके टाइम को एक्सटेंड कर देता है, जिसकी वजह से प्रोलैक्टिन हार्मोन ज़्यादा देर तक रहता है और जो है हैवानी में मिल्क प्रोडक्शन का प्रोसेस देर पा होता है, जिसकी वजह से जो जानवर है उसकी एनर्जी जो है वो बाकी जगहों पे जाने की बजाय दूध की तरफ आती है और जानवर दूध जो है वो ज़्यादा देता है। अब दूध ज़्यादा देगा तो उसको एनर्जी भी ज़्यादा रिक्वायर होगी, इसलिए वो खाता भी ठीक है और इससे उसको भूख भी लगती है। इसके अलावा ये एपेटाइट स्टिमुलेंट यानी कि जो हमारे पास भूख बढ़ाने में भी मदद करता है, जिगर पे काम करता है। जिगर पे जो है मुख्तलिफ़ तरह के जो एंजाइम प्रोडक्शन है उसमें हेल्प आउट करता है और एनिमल को जो है भूख लगवाता है, जिससे जानवर ज़्यादा खाता है। FCR बढ़ता है, फीड कन्वर्जन रेशो, जिससे जानवर जो है मोटा भी होता है, दूध भी ज़्यादा देता है और इसकी परफॉर्मेंस भी सेट रहती है। तो ये न्यूट्रास्यूटिकल्स के अंदर आती हैं चीज़ें जो कि ड्रग रेजिस्टेंस जैसे करती है, ये रेजिस्टेंस भी नहीं करते और आप फीड में इनको नॉर्मली भी इस्तेमाल कर सकते हैं और किसी बीमारी या कंडीशन के इलाज के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये थी आज सौंफ के बारे में। बाकी सौंफ से रिलेटेड पिछली वीडियो इंतहाई अहम थी, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल देता हूँ, आप उसको भी जाके चेक कर लीजिए ताकि आपको साइंटिफिकली पता चले कि सौंफ के क्या क्या फ़ायदे हैं। इसको हर स्पीशी के अंदर इस्तेमाल किया जा सकता है एज ए न्यूट्रास्यूटिकल, एक ख़ास लिमिट के अंदर रहते हुए, और इसके बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे हैं। 5000 साल से लोग इसको यूज़ करते आ रहे हैं और अब भी लोग ड्रग्स से हटकर लोगों न्यूट्रास्यूटिकल्स की तरफ जा रहे हैं, ऑर्गेनिक चीज़ों की तरफ जा रहे हैं। तो या आप इनको मुर्गियों में, बकरियों में, बड़े जानवरों में इस्तेमाल करवा सकते हैं। तो अगली वीडियोस हमारी सौंफ के अलावा अजवाइन, हालों, मेथरे, अलसी, सुंड, काली जीरी, इन चीज़ों पे हमारी अगली वीडियोस आ रही हैं। तो उसके लिए हमारा जो है हमारे साथ कनेक्ट हो जाएं। तो जज़ाकल्लाहु खैर।